हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज मैं दिखाने जा रहा हूँ व्हील का बेयरिंग किस तरह से चेंज किया जाता है। उस बारे में मैंने वीडियो बना रहा हूँ, पूरा वीडियो देखिए। आप मेरे चैनल में नया है तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए बेल बटन को जरूर दबाइए दोस्तों। और मैं सिंपल तरीका बताने जा रहा हूँ, देखिए। पहले इसको खोल रहा हूँ, दोनों बेयरिंग को चेंज करना है दोस्तों। दोनों बेयरिंग को मैं चेंज करने वाला हूँ। पहले एक बेयरिंग को बाहर निकालना है। ये बेयरिंग को बाहर निकालने के लिए देखिए मैंने इसके जरिए से पहले इसके ऊपर अभी इस बेयरिंग को इस तरह से बाहर निकालना है। ये हमारा सिंपल तरीका है। देखिए एक प्लेन एक रॉड चाहिए, प्लेन। इसके जरिए से मैं नीचे वाला को बाहर निकालने जा रहा हूँ। देखिए मेरा बाहर हो गया, देख पा रहे, देखिए। और दूसरा भी सेम उसी तरह बाहर निकालना है। दोनों बेयरिंग बाहर आ गया है दोस्तों। मैंने सिंपल तरीका बताया, ये जरूर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और बेयरिंग को किस तरह से इंस्टॉल करना चाहिए वो भी देखने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। बेयरिंग बैठने के टाइम एक्सेल के जरिए से इधर ठोकिए मत। इधर ठोकने से क्या होता है, देखिए इधर ठोकने से बेयरिंग का मिडिल में प्रेशर पड़ता है, इसलिए जल्दी जल्दी खराब होता है दोस्तों। मैंने जो जिस तरह देखने की कोशिश कर रहा हूँ, मैंने किस तरह से बेयरिंग बैठाता हूँ देखने की कोशिश कर रहा हूँ, उस तरह बेयरिंग बैठाइए दोस्तों। एक्सेल के जरिए से इस तरह बैठा के इधर ठोकिए मत। इधर ठोकने से जल्दी बेयरिंग खराब होता है दोस्तों। ये न्यू बेयरिंग का साइज है 6301 6301। इसका MRP है 95 रुपीज़। हीरो का जेनुइन ग्रीस दिया रहता है, फिर भी मैं थोड़ा ग्रीस डाल रहा हूँ। इसको डालने के बाद थोड़ा साइड में ग्रीस डाल के इसको फिट करना है। पुराना बेयरिंग इसके ऊपर ही डाल के ये मेरा बराबर आ गया। दूसरा को कैसे इंस्टॉल करना है देखिए। ये मिडिल का बुश है, इसको सफाई करना चाहिए। ये मेरा सफाई हो गया। इसके अंदर भी सब कर लेना चाहिए, ज़्यादा पुराना ग्रीस है। ये भी हो गया। अभी इस बुश में थोड़ा नया वाला ग्रीस डाल के सेट करना है। इसमें ग्रीस डाल दिया, इसको अंदर बैठा दिया। ये हीरो का जेनुइन बेयरिंग है, देखिए। इसका MRP भी 95 रुपीज़ है, आपको देखा जा रहा है। इसमें भी थोड़ा ग्रीस डालना है। ये हो गया। इसको पहले बराबर बैठना चाहिए दोस्तों। ये बराबर बैठने के बाद दूसरा बेयरिंग के जरिए से बैठना नहीं चाहिए। दूसरा पुराना वाला बेयरिंग इससे बैठने के बाद पुराना वाला बेयरिंग बाहर आएगा नहीं, इसलिए जो ट्रैक है उसका जो भाल्व रहता है, मैं भाल्व भी देखने की कोशिश कर रहा हूँ। उस भाल्व के जरिए से इसको बैठाइए। अभी वो भाल्व देखने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। देखिए ये बड़ा वाला भाल्व है, ये ट्रैक का भाल्व है। इस तरह से मैं बेयरिंग बैठाता हूँ।
इसको इस तरह से बेरिंग बराबर आ गया है दोस्तों। मैंने जो जानकारी आप लोग को बताया जरूर अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो जरूर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को जरूर दबाइए। और जितना बस ओके बाय दोस्तों।